गर्मी से बचने के लिए दादी पूरे शरीर पर बर्फ बांध लेती है, पर दादी के शरीर की गर्मी से बर्फ पिघल जाता है। तो दादी अब फ्रिज में बैठ जाती है ताकि दादी को गर्मी कम लगे, पर दादी के शरीर की गर्मी से फ्रिज भी जल जाता है। गुस्से से दादी का खून खौल उठता है। यह देख दादी का मोर अपने पीठ पर बर्फ का घर ले आता है। अब दादी मजे से बर्फ के घर में बैठ जाती है। अब दादी की गर्मी कम हो जाती है, पर दादी का मोर रोने लगता है क्योंकि आपने मोर के लिए लायक नहीं।